নমস্কার, আমি বর্ষা, আপনারা দেখছেন খবর আসানসোল, স্পন্সার্ড বাই 99 assets, buy, sell, rent, residential, commercial and plots. Wings Infotech लेकर आया है a complete CCTV solution. Seoul का famous Panorama Amusement Park, School of Competition under CBSE board. Need West Hospital and Medical Institute under ICALS EduSkill Private Limited. GR School. Global Wallpaper. চৈত্র শেষের দিকে তেতে উঠেছে প্রকৃতি, বেড়েই চলেছে তাপমাত্রার পারদ। আজ শুক্রবার আসানসোলে তাপমাত্রা 43 ডিগ্রির পারদ ছুঁয়েছে। রোদের দাপটে নাজেহাল অবস্থা আসানসোলবাসীর। এই বাড়তি তাপপ্রবাহের কারণে আসানসোল শহরের প্রাণকেন্দ্র বাসস্ট্যান্ড থেকে কোর্ট মোড়, স্টেশন চত্বরসহ রাস্তাঘাট সর্বত্রই ছিল আজ কার্যত ফাঁকা। পথে বেরোনো মানুষজনের ভিড় শুধুমাত্র ঠান্ডা পানীয়ের দোকান বা আখের রসের ঠেলা গাড়িকে ঘিরে দেখা যায়। अरे गर्मी बहुत है, इसलिए आम का मज़ा लीजिए, पीजिए। और का बहुत गर्मी गिर रहा, दो दिन से ज़्यादा गर्मी बढ़ गया है। और नीरज यादव गर्मी का मज़ा ले रहे हैं, आम का रस पी के। कल गर्मी और ज़्यादा था, आज कम है थोड़ा। আসানসোল রেলওয়ে স্টেশনে 5 নম্বর প্ল্যাটফর্মে অবস্থিত জিআরপি অফিসে আজ এক অনুষ্ঠানের আয়োজন করা হয়, যেখানে ট্রেনে অথবা স্টেশন চত্বরে যাত্রীদের চুরি হওয়া মোবাইল ফোনগুলি ফেরত দেওয়া হয়। এই অনুষ্ঠানে 23 জনের চুরি হওয়া বা হারিয়ে যাওয়া মোবাইল ফোনগুলি ফেরত দেওয়া হয়েছে। এই অনুষ্ঠানে উপস্থিত জিআরপি আইসি তুহিন বিশ্বাস জানান যে ট্রেনে অথবা স্টেশনে চুরি হওয়া যাত্রীদের মোবাইল ফোনগুলির মধ্যে ইনকোয়ারি করে 23 জন যাত্রীর ফোন উদ্ধার করা সম্ভব হয়েছে এবং এই অনুষ্ঠানের মাধ্যমে তাদের ফোনগুলি ফেরত দেওয়া হয়েছে। ঠিক আছে, মোবাইল ফোন তো সবকটাই আসানসোল জিআরপি থানার উদ্যোগে রিকভার করা হয়েছে, যেগুলো অনেক দিন আগে বা কিছুদিন আগে আমার মোবাইল হারিয়ে গেছিলো। পাটনা যাচ্ছিল আমার মেয়ে, তো ট্রেন থেকে বার করে নিয়ে নিয়েছে। কারণ ট্রেনে যেতে যায় 3 নম্বর প্ল্যাটফর্মে, তখন দেখে মানে মোবাইল নিল। আমি চাপাতে এসেছিলাম, আমি সঙ্গে সঙ্গে এসে এখানে রিপোর্ট লিখালাম, তারপরে পাওয়া গেছে। জনশতাব্দী 4টের সময় থাকেন, 4:30টার সময় পাটনা যাওয়ার জন্য সন্ধ্যাবেলা, এই সেটাতে আমি আসানসোলে থাকি, ধূপ বাঙাল মুঙ্গিয়ে পড়া চিত্রার কাছে। 4 মাস হচ্ছে, ডিসেম্বরে হারিয়েছিল 12 তারিখে। রেলওয়ে পুলিশ, আমার নাম হচ্ছে পদ্মা দেবী, আমার মেয়ের নাম কিরণ কুমারী মণ্ডল। আমার মেয়ের মোবাইল এটা, 18,000 টাকা মোবাইল ছিল, খুব ভালো লাগছে, আশা ছিল না পাবো বলে। ধন্যবাদ দেবো। हमलोग आ रहे थे शीतलपुर से, बिहार से। तो गाड़ी यहाँ पर आया, रुका, हम लोग सो गए था। उसके बाद में देखा लेडीज़ पर्स है, 400 मोबाइल था मेरा, वो लेडीज़ पर्स चोरी हो गया। कौन ये आपका गाजीपुर एक्सप्रेस सुबह टाइम कौन सा था? वो रात बज रहा था,
एक बजे वहाँ पर गाजीपुर 6 बजे हम लोग कर रहे थे, रिजर्वेशन था मेरा, यहाँ सो गया था लोग, बैग लेके यहाँ पर उतर गया। ये हुआ था 13/12/2022। आज हमको मोबाइल मिला, 400 मोबाइल में एक मोबाइल मिला, बहुत खुश है। और सर बोले हैं कि फिर हम पता करके आपको फिर बुलाएंगे, आप ऐसा मोबाइल कोशिश कर रहे हैं मिलने का। GRP का सर जो थे वही दिए हैं, वही हमको फ़ोन करके बुलाए थे। उसके बाद हम आए, हम रहते हैं कलकत्ता में, खिजीपुर में, वहाँ से आए आके अभी मिला हमको एक ठो, बहुत अच्छा हुआ। 13-14 हज़ार का मोबाइल था मेरा, अभी पाकर बहुत खुश है। मेरा नाम मुन्ना राय। आज के आसले आसानसोल GRP पक्ष थेके एवं आमादे एसआरपी साहेबेर उद्योगे रेल यात्रीदेर विभिन्न समय ट्रेने चलाकालीन विभिन्न समय तारा मोबाइल फोन हारिए फेलें बा कखनो कखनो चुरी हो जाए, सेई समस्त मोबाइल फोनगुलो आमरा दीर्घदिन धरे इनकोयरि करे आजके आबार 23টা मतो मोबाइल फोन उद्धार करते पेरेछिलाम एवं सेई समस्त लोकजनके आमरा आजके डेकेछिलाम एकटा अनुष्ठानेर माध्यमे सेई फोनगुलो आमरा फेरत दिलाम। এই ধরনের অনুষ্ঠান আমরা প্রায় প্রত্যেক মাসেই করে থাকি, যখন যেমন আমরা উদ্ধার করি সেই অনুযায়ী সমস্ত লোকজনকে দেখে আমরা এটা করে থাকি। घर और ऑफिस की सुरक्षा की फिक्र से अब आप हो जाइए टेंशन फ्री, क्योंकि सुरक्षा का खास ख्याल रखते हुए विंग्स इन्फोटेक लेकर आया है अ कंप्लीट CCTV सॉल्यूशन। वी सप्लाई, वी इंस्टॉल एंड वी रिपेयर विद गुड सर्विसेज। हमारे यहाँ HPIP कैमरा, बायोमेट्रिक अटेंडेंस सिस्टम, बेबी मॉनिटरिंग, फायर अलार्म सिस्टम, वीडियो डोर फोन और भी बहुत कुछ उपलब्ध है। तो देर किस बात की, आज ही हमारे यहाँ आए और अपनी परेशानियों से छुटकारा पाए। हमारा एड्रेस है ऑपोजिट आसनसोल बस स्टैंड। ज्यादा जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉन्टैक्ट करें। जमीन खरीदना हो या फिर बेचना हो कॉमर्शियल प्लॉट, घर की करनी हो बिक्री या फिर खरीदना हो कोई टॉप क्लास रेसिडेंशियल प्लॉट, इन सभी कामों के लिए कॉन्टैक्ट करें 1&Only 99 Assets को। इसके अलावा स्पॉट बुकिंग पर आप पा सकते हैं एक्साइटिंग गिफ्ट्स। तो फटाफट नोट करें 99 Assets का एड्रेस, हटन रोड मोड़, आसनसोल। इसके अलावा आप स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। क्या आप हैं एडवेंचरस? तो आसनसोल का फेमस पैनोरमा एम्यूजमेंट पार्क है आपका अगला स्टॉपेज। वाटर राइड, स्टैचू पार्क, गोस्ट हाउस और लैंड गेम्स का मजा लेना हो तो पैनोरमा एम्यूजमेंट पार्क है लोगों की पसंदीदा चॉइस। इसके अलावा बेस्ट फैसिलिटीज के साथ क्लब एंड रिजॉर्ट भी यहाँ स्थित है। फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इस पार्क का जरूर लुत्फ उठाएं। मिनिमम एंट्री फीस सिर्फ 100 रुपए। एड्रेस है चौरंगी मोड़, NH19, आसनसोल, चितरंजन रोड, आसनसोल। फर्स्ट टाइम इन आसनसोल, फुल्ली डिजिटली कोचिंग सेंटर, GR स्कूल, स्मार्ट एजुकेशन, स्मार्ट बच्चों की स्मार्ट पसंद, GR स्कूल, जहां क्लास 1 से क्लास 12 तक के छात्र छात्राओं को उच्च शिक्षित अनुभवी शिक्षकों द्वारा उच्च तकनीक के माध्यम से सटीक ज्ञान प्रदान कराया जाता है। मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, अकाउंट, बिजनेस स्टडी, हिंदी, इंग्लिश सहित हर विषय की क्लास करें। साथ ही JEE मेंस, JEE एडवांस, WBJEE, जेक्सपो के क्लासेस भी कराए जाते हैं। हमारे यहाँ कमजोर बच्चों पर विशेष ध्यान दिया जाता है। 7 डेज क्लास, मंथली ग्रांड टेस्ट लिया जाता है। उच्च क्वालिटी की लाइब्रेरी की सुविधा के अलावा सोशल एक्टिविटीज का भी आयोजन किया जाता है। तो अपने बच्चों के भविष्य संवारने के लिए आज ही नामांकन कराए। नया बैच जल्द शुरू हो रहा है। GR स्कूल, ADDA KSTP, अपोजिट शुभम पार्क, आसनसोल 2। अपने घर को दे आकर्षक लुक, आकर्षक रंग बिरंगे डिजाइनर वॉलपेपर, लिक्विड वॉलपेपर, ग्लास टाइल्स, ग्रास कारपेट, वुडन फ्लोर कारपेट, आर्टिफिशियल ट्री, वर्टिकल गार्डन का इस्तेमाल कर अपने घर को बनाए सपनों का महल। ग्लोबल वॉलपेपर, जहाँ होलसेल दरों पर मिलेंगे एक से बढ़कर एक कलेक्शन। यदि घर का इंटीरियर डेकोरेशन करना हो तो देर ना करें, आज ही आए। ग्लोबल वॉलपेपर, होलसेल एंड रिटेलर इंटीरियर डेकोरेशन, मुर्गासर कॉम्प्लेक्स, लजीज बिल्डिंग, 3rd फ्लोर, आसनसोल। कॉल करें 9883802437 पर।
अगर जॉब की तलाश में आप हो गए हैं परेशान और पाना चाहते हैं एक जॉब 6 या 12 महीने के अंदर, तो इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर अकाउंटेंट एंड लीगल सर्विसेज अंडर ICALS EduSkill प्राइवेट लिमिटेड लेकर आया है आप सभी के लिए फुल टाइम सर्टिफिकेशन कोर्स विथ जॉब गारंटी। जी हाँ, IT एंड वेब डेवलपमेंट ट्रेनिंग के अलावा टेलीप्राइम, GST, इनकम टैक्स, PTAX, TDS, MS Office, SAFICO जैसी कई सारी कोर्सेज बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ। EMI फैसिलिटी के अलावा ऑनलाइन क्लासेस भी हमारे यहाँ अवेलेबल है। हमारा एड्रेस है भांगा पाचिल ऑपोजिट ओल्ड स्टेशन हाई स्कूल आसनसोल। ज्यादा जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉन्टेक्ट करें। अगर आप है परेशान अपने बच्चे का फ्यूचर लेकर और कराना चाहते हैं उनका एडमिशन एक बेहतरीन इंग्लिश मीडियम स्कूल में, तो चले आइए स्कूल ऑफ कंपटीशन अंडर CBSE बोर्ड। कंप्यूटर, लाइब्रेरी, ऑडियो विजुअल, इंडोर एंड आउटडोर गेम्स के अलावा और भी कई सारी को करिकुलर एक्टिविटीज, साथ ही एक्सपीरियंस्ड एंड एडुकेटेड टीचर्स, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी जैसी कई सुविधाएं। हमारे यहाँ एडमिशन अभी चल रहा है, तो आज ही आए स्कूल ऑफ कंपटीशन। हमारा एड्रेस है कालाझरिया रोड, सेंट्रल पार्क, बर्नपुर। नीड वेस्ट हॉस्पिटल एंड मेडिकल इंस्टीट्यूट विच इज एक्सेसिबल एंड अफोर्डेबल टू ऑल बिकॉज योर हेल्थ इज आवर प्रायोरिटी। 100 बेडेड IPD यूनिट, सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स के साथ ही साथ यहाँ कई तरह की फैसिलिटीज उपलब्ध है, जैसे इमरजेंसी 24/7, मॉड्यूलर OTs, ICU, NICU, HDU, फार्मेसी 24/7, डे केयर यूनिट, डायलिसिस यूनिट, डेंटल यूनिट, डायग्नोस्टिक एंड पैथोलॉजिकल सर्विस विद फास्ट, फ्रेंडली, एक्यूरेट एंड अ हायर लेवल ऑफ केयर फॉर यू। हमारा पता है भगत सिंह मोड, आसनसोल, 713304। कॉन्टैक्ट नंबर 9123873265, 9609002666, 6295280255। সারা দেশ জুড়ে পালিত হচ্ছে আজ আম্বেদকর জয়ন্তী। ভারতীয় সংবিধানের জনক ডক্টর B.R. আম্বেদকরের 132তম জন্ম জয়ন্তী আজ। এই উপলক্ষে আসানসোল মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন কালীপাহাড়িতে তার মূর্তিতে মাল্যদান করে তাকে শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করে এবং সাথেই কাছাকাছি অবস্থিত সিধু কানুর মূর্তিতে পুষ্প অর্পণ করা হয়। এই উপলক্ষে সেখানে উপস্থিত হন আসানসোল মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনের চেয়ারম্যান অমরনাথ চ্যাটার্জি, MMIC গুরুদাস চ্যাটার্জি, বোর্ড চেয়ারম্যান ডক্টর দেবাশিস সরকার, কাউন্সিলর জ্যোতিশঙ্কর কর্মকার, বাবা সাহেব ভীমরাও আম্বেদকর কমিটির সভাপতি সঞ্জয় বাউরি সহ আরও অন্যান্য বিশিষ্ট ব্যক্তিত্ব। এই অনুষ্ঠানে অমরনাথ চ্যাটার্জি বলেন, আজ তার দৌলতে আমরা বিশ্বের শ্রেষ্ঠ সংবিধান পেয়েছি, যেখানে সকল ধর্ম ও শ্রেণী ও বর্ণের মানুষ সমান অধিকার পেয়েছে। কেন্দ্রের সরকার বর্তমানে তার প্রণীত সংবিধান পরিবর্তনের চেষ্টা করছে, কিন্তু তা কখনোই করতে দেওয়া হবে না বলে তিনি জানান। 132তম ডাক্তার ভীমরাও বাবা সাহেব আম্বেদকরের আজকে জন্মদিন। ভীম এখানে সঞ্জয় বাউরি থেকে আরম্ভ করে আমাদের স্থানীয় কাউন্সিলর, দুই কাউন্সিলর উপস্থিত আছেন, ডাক্তারবাবু আছেন এবং মাস্টারমশাই, দুজনেই মাস্টারমশাই স্থানীয় কাউন্সিলর আর ডাক্তারবাবু আমাদের বড় চেয়ারম্যান, এই স্থানীয় এইখানে ওনার অফিস আর কি। তো ওনারাও আমার সঙ্গে এসছেন, আমরা আজকে ওনাকে শ্রদ্ধা জানাতে পেরে নিজেদের ধন্য মনে করি, কারণ ওনার যে সংবিধান, এখন এই সংবিধানকে আমরা যে ছোটোবেলা থেকে পড়ে আসছি ওনার সংবিধানের কথা, একজন দলিত হয়েও তিনি যে সংবিধান রচনা করেছেন, আমার মনে হয় ভারতবর্ষে এরকম ব্যক্তিত্ব খুব কম পাওয়া যাবে। কিন্তু বর্তমান সরকার বিভিন্ন সময়ে আমরা দেখতে পাচ্ছি ওনার যে সংবিধানকে উল্টে দেওয়ার চেষ্টা করছে, বিভিন্ন রকম আইন আনার চেষ্টা করছে, কিন্তু তারা সফল হবে না এটুকু আমরা দায়িত্ব নিয়ে বলতে পারি। কারণ বাবা সাহেব যে আইন এত 132 বছর খালি ওনার জন্মদিন, এত বছর আগে যে উনি সংবিধান রচনা করেছেন, তখন মনে হয় কারোর মাথায় এটা আসেনি। স্বাধীনতার পরে যে ওনার মাথায় এসেছিল যে না, ভারতে একটা সংবিধান না করলে আইন শৃঙ্খলার অবনতি হবে, ওনার মাথা থেকেই বেরিয়েছিল। তাই ওনার মস্তিষ্ক প্রসূত এই যে ওনার জন্মদিনে ওনাকে শ্রদ্ধা জানাতে পেরে আমরা সকলেই খুশি,
এবং এখানে যে কমিটি আছে সেই কমিটি প্রত্যেকবার কর্পোরেশনের সহযোগিতায় ইয়ে করে ওনাদের একটা দাবি আছে যে এই মূর্তিটাকে আরও উঁচু করে দেওয়ার জন্য বানিয়ে দেওয়ার জন্য আমি বললাম কর্পোরেশনে চিঠি দেওয়ার জন্য আমরা ওনার মূর্তি যাতে ভালো করে প্রতিষ্ঠাপিত করতে পারি। হ্যাঁ, আর আমরা সিধু কানুতেও যেহেতু পাশে দুই মনীষী সিধু কানুও আছেন তারেও পুষ্পার্ঘ নিবেদন করলাম এবং মাল্যদানের মাধ্যমে ওনাদিকেও আজকে শ্রদ্ধার সঙ্গে স্মরণ করলাম। ধন্যবাদ। আজকে ডক্টর ভীমরাও আম্বেদকরজির 132তম জন্মদিন, সেই উপলক্ষে আমরা ওনাকে শ্রদ্ধাঘ্য অর্পণ করলাম এবং পাশেই সিধু কানুর মূর্তিও আছে সেখানেও আমরা শ্রদ্ধা জানালাম। এই যে দুজন মানুষ, দুজন ভারতবর্ষের মহান পুরুষ, তাদের আজকে শ্রদ্ধা জানাতে পেরে আমরা সকলে নিজেকে ধন্য মনে করছি। আমার সঙ্গে উপস্থিত রয়েছেন আমাদের গুরুদাস চ্যাটার্জি MMIC এবং রয়েছেন স্থানীয় কাউন্সিলর জ্যোতিদা, এবং আমরা আজকে সত্যি একটা অদ্ভুত অনুভূতি যে ওনার মতো মানুষকে শ্রদ্ধা জানাতে পেরে, কেননা উনি ভারতবর্ষের সংবিধানটা রচনা করেছিলেন। আজকে সংবিধানের যে মূল বস্তু সেটাই দেখা যাচ্ছে একাধিক জায়গায় আক্রান্ত হচ্ছে, সেটাকে রক্ষা করাও যেমন আমাদের দায়িত্ব, তেমনি এই মহান মানুষদের মনে রাখাও আমাদের একটা দায়িত্বের মধ্যে পড়ে। ধন্যবাদ। इस साल 700 मिलियन टन कोल इंडिया ने रेजिंग किया। हम लोग ACL में 50 मिलियन टन का टारगेट था, मगर 34.82 ही टारगेट अचीव कर सका ACL। हम लोग का सोट पूरी इंडिया का 800 करोड़ रुपया घाटा होता है हर साल, इस साल सोनपुर एरिया में 600 करोड़ रुपए घाटा हुआ। हम लोग चाहेंगे कोलेरी ठीक से चले, कोलेरी में प्रोडक्शन हो और सही टाइम पे हमारे साथियों को प्रमोशन मिले, डिग्निशन मिले, ये हम लोग चाहते हैं। इसी को दायरे में रखते हुए हम लोगों ने 19 सूत्री मांगे रखी है, इसमें से हम लोग का पहला मांग है कि जो वर्कर रिटायर हो जाते हैं, 40 साल अपना श्रम देते हैं इस कंपनी में, रिटायर होने के बाद वो लोग दर दर भटकते हैं कि क्वार्टर जमा देना है, मेरा पैसा किस तरह मिले। हम लोग से मैनेजमेंट ने डिमांड की है कि यदि कोई वर्कर रिटायर होता है तो उसका क्वार्टर जल्द से जल्द जमा लिया जाए, यदि वो जमा करना चाहता है। यह मैनेजमेंट का अधिकार दायित्व में आता है कि क्वार्टर किसको देगा नहीं देगा, उनका ग्रेचुटी फंस जाता है, उनका पौना पैसा फंस जाता है वर्कर का। हम लोग चाहते हैं कि उसका क्वार्टर के लिए उसका दौड़ धूम नहीं करना पड़े। ये जो आरोप बनाया है यहां फिल्टर पाने के लिए, एक साल से बनके तैयार है, इसको चालू क्यों नहीं किया जाता है? गर्मी का दिन आ रहा, पानी वर्कर को लिए इसको चालू करना होगा, ये हम लोग ने मांगा है। यहां डीओ के ट्रक लगते हैं रात को, पूरा रोड में अंधेरा रहता है। हम लोगों ने वजह से बात की थी, कहा था सर आपको स्ट्रीट लाइट देना पड़ेगा, रात को बच्चे ट्यूशन जाते हैं, लोग बाजार करने शाम को जाते हैं, लाइट का प्रॉब्लम होता है, हाथ में एक आदमी बैठ जाए। वेल साहब ने मात्र दो लाइट दी है, छोटे छोटे बल्ब दिए। हम लोग का डिमांड है कि ये पूरे रोड में स्ट्रीट कॉर्नर लाइट देना पड़ेगा आपको, स्ट्रीट लाइट देना पड़ेगा ताकि किसी का एक्सीडेंट नहीं हो, बच्चे जो पढ़ने जाते हैं वो आराम से पढ़ने जा सके। আজকের খবর এই পর্যন্ত। এই ধরনের আরো খবর জানতে চোখ রাখুন আমাদের চ্যানেল খবর আসানসোলে। নমস্কার। आसनसोल नगर निगम के तत्वधान में मिशन निर्मल बांग्ला को सफल बनाएं। हमारी प्रतिज्ञा हमारा घर। एक बात सभी याद रखें, कचरा जहां तहां ना फेंके। कौन सा कचरा कहां डालना है अच्छी तरह से समझना है। स्वयं जागरूक हो औरों को भी जागरूक करें। रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकिल प्रक्रिया को अपनाएंगे, सुंदर स्वस्थ आसनसोल बनाएंगे। आसनसोल नगर निगम के ग्रीन और ब्लू बीन का सही इस्तेमाल करें, प्लास्टिक का व्यवहार ना करें और
लोगों को भी जागरूक करें। सुंदर परिवेश गढ़े, स्वस्थ रहे। आसनसोल नगर निगम सदैव आपकी सेवा में उपस्थित है। क्लीन आसनसोल, ग्रीन आसनसोल।